कुछ ऐसे जानवर जिनकी आवाज असल जिंदगी में अलग होती है, लेकिन टीवी और मूवीज में इनकी आवाज कुछ अलग दिखाई जाती है। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले वीडियो को लाइक करके एजे फैक्ट्स को सब्सक्राइब कर लें। नंबर 1, ईगल। आसमान का राजा ईगल खुद में ही शक्ति का प्रतीक है, लेकिन यह अपनी ताकत और ऊंची उड़ानों के लिए जाना जाता है। और मूवीज में ईगल की आवाज को पावरफुल दिखाने के लिए कुछ ऐसा बनाया गया है, लेकिन रियलिटी में ईगल की आवाज कुछ ऐसी होती है। नंबर 2, लायन। जंगल का राजा शेर वीरता और शौर्य के लिए जाना जाता है, और ऐसा कहा जाता है कि शेर की दहाड़ 8 किलोमीटर तक सुनाई दी जाती है। और मूवीज और एनिमेशन में शेर की आवाज को पावरफुल दिखाने के लिए कुछ ऐसा बनाया गया है, लेकिन रियलिटी में शेर की आवाज कुछ ऐसी होती है।